पूरा ढिला रखंतु रिलैक्स दी साइड को सर मुंड बुले देखिले टिके रिलैक्स लगुच बेकटा बुलुची बॉडी रिलैक्स सर पूरा ढिला रखंतु हाथ सीट रखंतु बॉडी पूरा रिलैक्स करो ढिला रखंतु ढिला रिलैक्स पूरा सर जाम है एक्चुअली स्टीफ अच्छे बहुत पूरा रिलैक्स पूरा ढिला सर ढिला आगे अरविंद मल्ल से बयस 30 कौन आप केन्द्रापड़ा कौन असुविधा आज कहले अट्टाटा दरज रोचे ओके बेकटे बेले एटा दरज रोचे ओके सर बसिले चलिले ठिया ले कौन कले पेन होची ठिया ले अट्टा पेन होची सर पेन केमती स्टार्ट हैला माने बेसी समय बसिबा की ट्रैवलिंग रोची आपनकर कि आगु कोनो की काम रोची कोन रोची आपन ट्रैवलिंग बेस रोचे ट्रैवलिंग अधिक रोची सर केबेटू पेन स्टार्ट हैलानी पेन हेलेन 3 वर्ष 3 वर्ष ता पे कोन करथिले पेन पे आपन किछि ट्रीटमेंट करथिले आगु नहीं मेडिसिन पेडिसिन किछि खाइले ये पेन क्लियर जा खाइ तो खाइले भल लागो छाड़ देला परे जो कथा उसी कथा ही जो सर केबे पड़ी जाइतले कि ओजन दिन से उठै दितले ओजन दिन से उठा हिची ओजन दिन से उठाट करन एटा पेन एमते सडन स्टार्ट हैला ना धीरे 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 की स्टार्ट हैला धीरे धीरे स्टार्ट हैला एक्चुअली आप पोस्चरल प्रॉब्लम अच्छे ठीक अच्छे आप पोस्चर एमती शोल्डर टी राउंडेड अच्छी हेड फॉरवर्डेड पोस्चर अच्छी और स्पाइनल कटा ठिया जान सर बुली जान टी शार्ट अप टेकले ये जो जगह आम स्पाइनल कटा ये जगह आप पूरा फ्लाट हो ठीक अच्छे ये कर्व रहा कथा बस पड़न सर स्पाइनल कटा एस सेप रहा कथा ठीक अच्छे आप कहते कर्वटा जोड़ा कर्व ना फ्लाट हो बेस बसिले आगू नहीं कम कले सब हुए ये एस सेप एमती रहा कथा ये फ्लाट है कौन है ना आप ये कर्व जी प्रेसर पड़ा था आप स्ट्रेट हो तो नर्व सब चापी चापी आप प्रेसरटा पड़ी पेन अधिका होची यहाँ सर कायरोप्रैक्टिक विदाउट मेडिसिन विदाउट सर्जरी ठीक हो पार किसी असुविधा नहीं आप सर क्लिनिक विषय केमी जानले यूट्यूब देखिए जानले ओके सर आप नाटा बयस सर 51 आपन सर कौट आसछन्ती केन्द्रापड़ारू गोटे जगह ओके ओके सर आपनकर कोन असुविधा होची हठात 10-15 दिन हेलानी अंटाटा पेन हैला गोड़ किछि पेन जाउची अंटा पेन है गोड़ो स्ट्रिप हैला बळे आज्ञा आज्ञा बेसी समय जब ठिया हो जाउची स्ट्रिप माने बधरा बळे लागुची जेमती तर आउ कोन कले पेन होची बसिले चलिले ठिया ले ट्रैवलिंग करछु ना वो आपन ट्रैवलिंग जॉब रोजी ओके आगु को नई काम कले सर ना सेमती तो किछि काम करना हमर तो सब ड्यूटी आज्ञा सर आगुरु किछि पेन थिला ना हठात पेन स्टार्ट होला हठात पेन मझे थर कने हेतिला केते पेन खाली अंटाटा पेन हेतिला मेडिसिन रे कम गला किछ नथिला एबे 15 दिन हैला आज्ञा जे स्ट्रिप हैला जो बधिरा कर दउ जो सर केते बळे आपन को अधिक पेन होची माने बसिला बळ को चलिला बळ ना रेस्ट नेला बळ को टाइम रे अधिक पेन उठला पर मॉर्निंग स्टिफनेस अधिक रहउ सकाळ अधिक रहउची सकाळ आज्ञा झाड़ा बस को उठला बळ दर्द रहउची तति आपण इंडिया ना आपण ये ठीक ठाक अछि किंतु एबे जदी को किछ ठिया हे जाउची चालबुल करूची चालबुल कला बेले गोटा बधिरा माने एमती बधिरा जो होची जिम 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 स्टार्ट होची ना हठात बधिरा कर दोची जिम जिम होची धीरे धीरे जिम जिम यही जब बधिरा करची एटा कोन पे होय ना सर हम स्पाइनल कॉर्ड जो नर्व बाहर थाए नर्व टिके चापी जाईची चापीले कोन आपण तो ठिया होचंदे आपण स्पाइन ऊपर प्रेशर आसी पूरा प्रेशर के धीरे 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 चापी के जिम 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 लास्ट बधिरा कर दोची बधिरा कला आपण पेन इच्छा होतो कोडी गोटे बसी जीव की रेस्ट नै से बडा लागियो सर टिके ठिया जंतु बुलिया सर्टा टी सर ऊपर टेकिले मंजिरा टी टेकन ऊपर टिके टेकन तो आपंकर कर्वटा पूरा बढ़ी जाइए पूरा आप सार जमी कमी जाइए आप कर्वटा बढ़ी जाइए पोस्चरल इम्बालांस मेनली आपंकर अच्छी ठीक है पोस्चर खराब हेतु आपंकर पेन हो ट्रिटमेंट ठीक हो सर एक्चुअली अपर बैक और लो बैक पेन अच्छी आम ए फास्ट अपर बैक देखिए कौटी कौन स्टिफनेस अच्छी बैरियर देखिए सर्ट आउट करवा और देखिए कौटी पेन अच्छी सर बॉडी पूरा रिलैक्स रखु पूरा ढिला रखु रिलैक्स बॉडी पूरा रिलैक्स है ढिला
दी साइड को सर मुंड बुले देखिले टिके रिलैक्स लगुच बेकटा बुलूची हाँ मोड़ को बुली जाते कड़ माड़ी शुई जाते और पाखक आसतु ढिला रखुन सर बॉडी साइड को रखुन ढिला रखुन लेग स्ट्रेट बॉडी रिलैक्स ढिला कर ढिला रखुन गोड़ तले रखुन टाइट किसी करते ढिला रखुन सर पूरा ढिला सेपट बोल जाते सेपट साइड को बॉडी रिलैक्स सर पूरा ढिला रखो हाथ सीट रखो सीधा सो जा से देखो आप गोटे पटे छोट गोटे पटे बड़ अच्छे देखले बॉडी रिलैक्स रखु ढिला रखुन सर मोड़ को बोलिए सॉरी पेट बाड़ी सो जाते हाथ दे से हाथ भीतर पटे मुंड तलू करंतु बॉडी पूरा रिलैक्स सीधा सो जाओ सर सीधा ऊपर को नहीं सो जाते और टिके तलू जाओ सर हाँ पूरा ढिला रखुन बॉडी पूरा रिलैक्स बस जाता पूरा तल जाए टाणीला से पूरी बुली जाता ढिला सर रिलैक्स बॉडी रिलैक्स ढिला रिलैक्स ढिला बॉडी रिलैक्स कि चलिए देखिए टे बॉडी रिलैक्स लगुच के रिलैक्स लगुच तेज आम नेक्स्ट बॉडी पूरा रिलैक्स करूँ ढिला रखु ढिला रिलैक्स पूरा सर जाम है एक्चुअली स्टीफ अच्छे बहुत ढिला रखु हाथ दिया सर बॉडी पूरा रिलैक्स मोड़ को बुली जाता और पाखक आसन हाँ बॉडी पूरा रिलैक्स रखुन सर पूरा ढिला रखु ढिला सेपट साइड को हो जाता तल कर सर टिके पाखक आसन ये बेंड कर हाँ तल गोटा सीधा कर तल गोटा पूरा सीधा ये बेंड कर पूरा रिलैक्स रख रिलैक्स टाइट कर दूसरी से गोटा ठीक थिला सीधा सो जाते ऊपर को नहीं आपंकर भी सर टिके छोट बड़ अच्छी ढिला रख पूरा रिलैक्स सर पेट बाड़ी सो जाते उल्टा हाथ दी साइड को कर दिंतु हाँ बॉडी पूरा रिलैक्स पूरा ढिला ढिला सर ढिला सीधा सो जाओ सर ऊपर बने टी तल को जाओ सर और तल को जाओ और टे गोटे बटन काढ़ी दिखाँ पूरा ढिला सर ढिला बसी हमारे पूरा सुपर स्टिफ अच्छी सब पूरा जाम हो जो आप अधिका ट्रैवल कर बुली जाते पूरा ढिला इपटे बेंड करो सॉरी ढिला रखु रिलैक्स टी शर्ट ठीक देखिले किसी रिलैक्स लगुच ना नहीं खाली